वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल इस जिग्नेश कहार व्लॉग्स। आज हम बनाने जा रहे हैं व्लॉग नंबर 2 और दोपहर का वक्त है और अभी हाल फिलहाल कुछ टाइम हो रहा है 1:09। और आज काफ़ी कुछ काम करना है। आज के दिन में मेरा जो व्हीकल है उसमें थोड़ी सी ख़राबी आ गई तो उसको लेके जाना है सर्विस स्टेशन और थोड़ी सी मोबाइल एसेसरी का भी कुछ शॉपिंग वगैरह करना है। सो आज का दिन कुछ अच्छा होने वाला है। मैं आपको भी दिखाता हूँ कैसा रहता है आज का दिन। लेट्स बिगिन गाइस।
वेलकम गाइस। काफ़ी थकाने वाला दिन था और काफ़ी वक्त भी हो चुका है, कुछ 6:07 सॉरी 8 मिनट हो चुके हैं। और जो भी काम के लिए हम गए हुए थे, बाइक सर्विसिंग या मोबाइल एसेसरीज जो भी कुछ लेना था, सारा कुछ अच्छे से हो चुका है। और मैं यहीं पे अपना व्लॉग नंबर 2 ख़त्म करता हूँ। अगर आपको मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर, कमेंट एंड डू सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल।